एक बिल्ली के पास केले का बड़ा बाग था। एक दिन एक लोमड़ी आई और चुपके से बाग में दाखिल होकर केले खाने लगी। बिल्ली ने उसे देख लिया और फौरन एक बम से काबू पा लिया। बिल्ली ने लोमड़ी को पकड़कर धमकी दी और कहा, आइंदा मेरे बाग में मत आना। फिर बिल्ली ने उसे छोड़ दिया। लेकिन अफसोस, किसी ने भी बिल्ली का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया।